What's that conversation between you and the talent manager, JSR? I'm going to talk about some WhatsApp conversations. March 2017 mein aap kehti hain Gaurav Arya ko, in case we speak about hard drugs, I haven't been doing too much. Phir aap bolti hain, tried MDA mein once, you have MD. Iska kya matlab hai? Isn't this in complete contrast to what you have been saying that you have never consumed drugs? And I've absolutely never consumed drugs, and I deny this conversation. And I would like to say this because I'm अभी भी मेरा investigation होने वाला है NCB के साथ, और यहाँ मैं कुछ भी statement दूंगी, it can affect the investigation there. But I am willing for a blood test, and I completely stand by the fact that I do not consume any kind of drugs. Another WhatsApp conversation between you and JSR, November 2019 का है. आप कह रही हैं about four drops, उन्होंने बोला है just use four drops in coffee, tea or water and let him sip it. Then she is saying give it 30 to 40 minutes for him to kick in. Did Sushant know that you were giving him drugs? Firstly, I never gave him anything. It was a conversation between him and the lady in concern. He was asking about alternate therapy for anxiety, and this particular thing, I don't know what it is exactly. And again, I would like to say I never gave him anything. In case he took something or not, he would definitely do it himself. And I continue to keep my stand that I have never done anything. I have never made him do anything. And I would like to save the rest for when my investigation goes on. Then, April 2020 का ये conversation है Samuel Miranda को. Hi Ria, this stuff is almost finished. Then Samuel Miranda is telling you, can we take this from Shovik's friend? But he only has hash and BUD. अब ये क्या? ये पूरा अब investigation का part है. Investigating agency बोलती है कि आप कोई drug racket में अब involved हैं. आपका क्या defence होगा? I'm honestly really sad to say, but ये जो consumption है drugs का और ये जो consumption है marijuana का, Sushant used to smoke marijuana. और आई एम श्योर कि उनके स्टाफ और उनके आसपास के लोग जो एक्चुअली वहाँ थे वो इस बात को भी बता पाएंगे. एंड दैट्स व्हाई आई हैव फेथ कि जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इस बात को इन्वेस्टिगेट करेगी दे विल कम टू द ट्रुथ ऑफ इट. एंड अनफॉर्चुनेटली आई स्टिल हैव टू फॉलो द इन्वेस्टिगेशन एंड आई वुड नॉट लाइक टू गो इनटू फर्दर डिटेल्स अबाउट इट, बट आई स्टिक टू माई स्टैंड एंड डिनाई ऑल आई. Probably around the time of his Kedarnath shoot or even before that. And he had other people living with him at that point, and he was always doing it even before he met me. And in fact, my role in this only was to try and help him to stop it, reduce it, and that's in fact the only place where I was trying to control him. In fact, his chats are all over the promotion. There is a chat between me and manager Shruti Modi where we are discussing that how he needs to stop taking any of these substances, how he needs to stop smoking marijuana, and how he needs to get better. You know, Sushant's father, KK Singh, ne apne FIR mein kaha hai ke aap unke bete ko overdose karti thi on psychotic drugs. And today he has also called you a murderer. मैम अब यही बताया था, बाकी सारे एलिगेशन तो इन्होंने मेरे पे ऑलरेडी लगा दिए हैं, क्या क्या नहीं बोला है. लेकिन बात ये है कि सुशांत के पांच साइकाइट्रिस्ट थे जाने माने बहुत बड़े, वो हिंदुजा हॉस्पिटल खान में एडमिटेड था अंडर डॉक्टर प्रति चावला. उनकी ट्रीटमेंट और प्रिस्क्रिप्शन सब डॉक्टर के सुपरविजन के अंदर होती थी, और जैन 2020 में उन्होंने दवाइयाँ लेनी बंद कर दी थी. वो उनका प्रोग्राम था, उन्होंने डिसाइड किया था अगर मैं उन्हें फोर्स कर रही थी तो मैं उन्हें बंद क्यों करने देती. और तीसरी बात पॉइजन है, ये इससे इससे बेसुधा एलिगेशन मैंने नहीं देखा है. इट्स वेरी सैड कि उस लेवल तक के एलिगेशन लग रहे हैं मेरे पे. ना ही मैंने उन्हें दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की हुई है और ना ही मैं उन पर ट्रीटमेंट कर रही थी. उनके बाकायदा पाँच डॉक्टर्स थे. मैं ये जानना चाहती हूँ कि इन डॉक्टर्स को क्यों नहीं बुलाया जाता है, ये लोग
क्यों नहीं बताते हैं एग्जैक्टली क्या हुआ था, व्हाट वाज ही सफरिंग फ्रॉम एंड व्हाट वाज ही पॉसिबल ट्रीटमेंट, बिकॉज नाउ दैट एवरीथिंग इज ऑलरेडी पब्लिक नॉलेज. मैं डिड यू एवर अकंपनी सुशांत टू हिज साइकियाट्रिस्ट, बिकॉज आप पांच साइकियाट्रिस्ट के बारे में बोल रही हैं, किसी भी साइकियाट्रिस्ट के पास आप सुशांत के साथ गई थी, और क्या ये साइकियाट्रिस्ट आपके टूर को मेडिसिन देते थे? जी नहीं मैम, मैं उनके साथ जरूर जाती थी, बट इन साइकोट्री एंड थेरेपी डॉक्टर पेशेंट के कॉन्वर्सेशन में यूजली द थर्ड पर्सन इज नॉट अलाउड टू स्टिक विद देम, तो मैं बाहर वेट करती थी और उनके बीच में जो बातें होती थी वो प्रिस्क्रिप्शन हमें देते थे. हम हाउस स्टाफ या मिरांडा या किसी से मंगाते थे, और सुशांत टाइम टू टाइम अपनी दवाइयाँ खुद लेता था. अगर वो ट्रैवल कर रहा होता था तो मैं उसे ऐसे मैसेज भेजती थी कि बेबी डोंट फॉरगेट टू टेक योर मेडिसिन, जो मुझे लगता है एक बहुत नॉर्मल चीज़ है, क्योंकि मेंटल हेल्थ इतना कम ज़्यादा समझा जाता है इस कंट्री में, इसलिए इसे साइकोटिक ड्रग्स बुलाते हैं. एक्चुअली ये एंटी साइकोटिक ड्रग्स हैं, ये एक इंसान जो मेंटल हेल्थ या डिप्रेशन या एंग्जाइटी से गुजरता है उनकी हेल्प करता है, ये प्रिस्क्रिप्शन के बिना नहीं अवेलेबल होती हैं, एक डॉक्टर को फ्रेश प्रिस्क्रिप्शन देनी पड़ती है. सुशांत जब जब मेडिटेशन पे था नवंबर टू जैन, तब हर हफ्ते उनके प्रैक्टिसिंग साइकियाट्रिस्ट से वो मिलता था और वही आगे का कोर्स ऑफ एक्शन बताते थे. मेरा रोल सिर्फ एक गर्लफ्रेंड और एक कंपेनियन का था, अगर उन्हें कोई और भी बीमारी होती और उनकी दवाइयाँ होती, मैं बस उन्हें टाइम टू टाइम ये बात याद दिलाती थी कि बाबा आपकी दवाइयाँ ले लो. और इस बात में ऐसी क्या क्रिमिनल बात है अगर आपके बॉयफ्रेंड या आपके पति या आपके भाई को कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी बीमारी हो, कि और डॉक्टर ने उन्हें दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की, क्या आप उन्हें नहीं कहेंगे कि दवाइयाँ लेना मत भूलना? भैया तो वो नवंबर से जनवरी के बीच में कैसे पता चला सुशांत को कि उनके साथ कोई मेंटल हेल्थ का क्राइसिस था और पांच डॉक्टर्स के पास क्यों जाते थे? Did he not trust any of his doctors and why did you accompany him? You're also saying that you were just being a supportive partner here in everything. Then why is his family alleging that you WhatsApp में KK Singh ने आपको बात की कि मुझे हक है अपने बेटे की mental state जानने का, लेकिन आपने उनको कोई जवाब नहीं दिया? जिस दिन सुशांत के पिताजी ने मुझे ये मैसेज भेजा था उस दिन हम लोग इंदुजा हॉस्पिटल में थे, और सुशांत ने अपने पिताजी से उसी दिन चार घंटे के अंदर अंदर उन्हें फोन किया. ये सुशांत की कॉल लॉक में जरूर होगा. आप मुझे बताइए, अगर आप किसी के साथ में और आप कहते हैं कि आपके पिताजी का मैसेज आया है जिनसे मैं कभी नहीं मिली हूँ, जिनसे आप भी नहीं मिलते हैं, और ये बोल रहे हैं मुझे, मैं क्या जवाब दूँ? और जिसके साथ आप वो कहें मैं आप रहने दीजिए, मैं बात करता हूँ, आप मत पढ़िए इसमें, तो क्या आप पढ़ेंगे इसमें? आप बोलेंगे ठीक है, एज लॉन्ग एज आप बात करें. और उन्होंने बात की, क्यों की? उसके बाद श्रुति मोदी को भी उनके पिताजी ने मैसेज किया, और ये मुझे अब न्यूज़ पेपर में पता चला है कि मैंने मेरी सुशांत से बात हो गई है और मैं आना चाहता हूँ, मेरी फ्लाइट बुक कर दो. अगर आपकी सुशांत से बात हो गई है तो आप कैसे मैंने बात नहीं करते? तो सुशांत और उनके फादर में क्या इक्वेशन था आपके बताओ? सर मैम, मेरे मुताबिक उनके फादर उन्हें यंग एज में और उनकी मदर को छोड़ के चले गए थे, एंड ही वाज वेरी अपसेट बाय दैट. ही लव्ड हिज मदर, उनको अपनी माँ से बहुत ही प्यार है और वो उन्हें बहुत मिस करते थे. अनफॉर्चुनेटली एट अ यंग एज